हाय दोस्तों, मैं इस वीडियो में बताना चाहता हूं कि लव बर्ड्स को मटेरियल नेस्टिंग मटेरियल क्या डालना चाहिए, कैसा डालना चाहिए और कट करना कैसा है। और लव बर्ड्स को मटेरियल आप घास, हर एक घास लाकर डाल सकते हैं। तो उसे ऐसा एक कैंची से ऐसा पूरा एक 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 कट कर लेना है फ्रेंड्स। और कट कर लेकर आप लव बर्ड्स को रख सकते हैं। और ये देखिए, मैं सब नेस्टिंग मटेरियल कट करा हूँ। तो आप भी इस तरीके से मटेरियल, नेस्टिंग मटेरियल कट कर कर डालना है और ये सब ऐसा कट कर कर डालना है फ्रेंड्स। तो अब चलो, अब हम नेस्टिंग मटेरियल सब कट कर लिए हैं और लव बर्ड्स को डालते हैं। तो ये देखिए फ्रेंड्स, अब हम लव बर्ड्स को नेस्टिंग मटेरियल डालते हैं। ఇంకా దగ్గర రా. ये देखिए फ्रेंड्स, ऐसा नेस्टिंग मटेरियल ऐसा डालना है। दिन को कट चुके एक जगह से ऐसा मटेरियल रख देना है, तो वही आकर ले जाकर वो आपके घरों में बना लेंगे दोस्तों। तो नेस्टिंग मटेरियल ऐसे कट करते हैं और ऐसा बनाते हैं। ये देखिए, और ये मेरा लव बर्ड्स का केज है, ओपन एव एरिया है। ये देख सकते हैं, फीमेल और मेल है और मैं मटकियाँ, हंडियाँ सब लगा कर हूँ, ये देख सकते हैं। और ये मैं पानी का इंतज़ाम यहाँ रखा हूँ। और ये देखिए नेस्टिंग मटेरियल। और बस मेरे पास एक पेड़ है दोस्तों, मेरे पास सिर्फ एक पेड़ बर्ड्स है, बस इतना ही है। और उसका बेबी है, तो मैं नया लाया हूँ। और ऐसा रख देना है। आप लव बर्ड्स लाए से 5 डेज़ के बाद अब नेस्टिंग मटेरियल रखना है। नेस्टिंग मटेरियल रखने से उनको ये पता चलता है कि जब हम ब्रीडिंग करना है और हम ब्रीडिंग स्टार्ट करने का टाइम शुरू हुआ है। तो अब ऐसा रख देना है, तो ब्रीडिंग स्टार्ट करते हैं वो। सो फ्रेंड, थैंक यू। अगर से आपको डाउट होगा, कुछ तो भी डाउट होगा, तो आप मेरे नंबर को कॉल कर सकते हैं। मेरा नंबर आपको डिस्क्रिप्शन में मिलेगा। ये देखिए, अब मैं पूछ रहा हूँ, राइट। आप देख सकते हैं फ्रेंड्स, हल्के से वो नीचे उतर रहा है। वो देख रहा है कि नेस्टिंग मटेरियल को आ रहा है। ये देखिए, ये देखिए। आप देख सकते हैं कि वो धीरे धीरे नेस्टिंग मटेरियल के तरफ आया है। और वो ये देखिए, नेस्टिंग मटेरियल शुरू कर रहा है कि अपने पहले वो दांतों से, अपने चोंच से वो लेगा और नेस्ट हल्के से अपने घर में ले जाएगा फ्रेंड्स। इसलिए आप छोटे छोटे पीसेस कट कर रखेंगे। कट करें तो उनको जमाने के लिए अच्छा होगा, जमाने के लिए ईजी से होगा। तो आप ऐसा करना है। तो फ्रेंड्स, थैंक यू। और आप देखिए पूरे वीडियो और शेयर करिए। ये देख सकते हैं। ओके दोस्तों, अगर आपको डाउट होगा, तो आपको किसी भी एनिमल्स के बारे में डाउट होगा और ट्रीटमेंट कैसा देना है, आप मुझे कमेंट कर सकते हैं या आप मेरे नंबर को कॉल कर सकते हैं। तो ये देखिए, आप देख सकते हैं कि वो नेस्टिंग मटेरियल को अपने चोंच से देखकर काट रहा है। ओके दोस्तों, थैंक यू सो मच।